यूरोप की विवशता और हमारी अज्ञानता। 7 से 8 महीने पड़ने वाली ठंड की वजह से कोट और पैंट पहनना उनकी विवशता है, और शादी वाले दिन भरी गर्मी में कोट और पैंट पहनकर बारात ले जाना हमारी अज्ञानता है। ताज़ा भोजन उपलब्ध न होने के कारण सड़े आटे से बना पिज्जा, बर्गर और नूडल्स खाना यूरोप की विवशता, और 56 भोग छोड़कर पिज्जा, बर्गर खाना हमारी अज्ञानता। जड़ी बूटियों का ज्ञान न होने के वजह से जानवरों के मांस से दवाइयां बनाना उनकी विवशता, और आयुर्वेद जैसा महान चिकित्सा होने के बावजूद मांस से बनी दवाइयां उपयोग करना हमारी अज्ञानता। पर्याप्त अनाज न होने के कारण जानवरों को खाना उनकी विवशता, और 1600 किस्मों की फसलें होने के बावजूद सिर्फ स्वाद के लिए जानवरों को मार के खाना हमारी अज्ञानता। लस्सी, मठा, दूध, जूस, शिकंजी आदि ना होने के कारण कोल्ड ड्रिंक पीना उनकी विवशता, और कोल्ड ड्रिंक नाम का जहर पीकर खुद को आधुनिक समझना हमारी अज्ञानता।